तो हमारे एक क्लाइंट का घर था जहां काफी टाइम से समस्या आ रही थी कि जो टाइल थी, नीचे फर्श पे टाइल लगी हुई थी, वहां से नीचे जो जॉइंट है टाइल के, वहां से मॉइस्चर आ रहा था, थोड़ी थोड़ी सीलन आ रही थी, पानी आ रहा था। तो वो दिक्कत आ रही थी, कोई केमिकल नहीं दिख रहा था। ग्लेज टाइल लगी थी, मतलब काफी अच्छी टाइल लगी, और उस पर कैसा कुछ केमिकल लगाएं तो वो तो खराब दिखेगा। और एक टेरेस था, टेरेस में क्या हो रहा था, जब बारिश पड़ती थी नीचे जो स्लैब थी वहां पे डैम्पनेस हो गई थी, सीलन हो गई थी। वहां भी क्या हो रहा था, मतलब टाइल का जो जॉइंट था, तो वहां से पानी अंदर रिस के तो लीकेज हो रही, तो इसका सोल्यूशन नहीं मिल रहा था। और ऐसे ही काफी हेयर लाइन क्रैक्स भी होते हैं, टाइल में हो गए या स्लैब में कहीं भी, तो काफी दिक्कत आती है। तो उस दिक्कत का एक इलाज ढूंढा, काफी सर्च किया मैंने गूगल पे, यूट्यूब पे, तो एक काफी अच्छा इलाज उसका मिला। वो इलाज था पोर सील क्लियर शाइन 500। ये एक ऐसा केमिकल मिला मुझे, एक कलरलेस सोल्यूशन मिला, जो मतलब एक बार किसी चीज पे भी मैं लगा दूं ना, वो थोड़े टाइम बाद ट्रांसपेरेंट हो जा रहा था। तो इससे अच्छा हमें सोल्यूशन क्या मिलता। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं, जो मैंने अपने काफी क्लाइंट के घर पे यूज किया, पोर सील क्लियर शाइन 500। एक ऐसा सोल्यूशन जो आपके जो भी हेयरलाइन क्रैक्स हो, आपकी टाइल के बीच वाले जो जॉइंट होते हैं उनको खत्म कर सकता है, स्लैब पे जो छोटे छोटे हेयरलाइन क्रैक्स होते हैं उनको खत्म कर सकता है। और इसको लगाने का तरीका बताऊंगा, कहां से आप ले सकते हो और कैसे कैसे यूज करना है। बहुत अच्छा प्रोडक्ट लगा तो आपके साथ शेयर करने वाला हूं। देखो, हमें कभी कभार क्या होता है, हमारे जो पॉश एरिया होते हैं बाहर, जैसे जहां आपके टेरेस हैं, जहां आपकी टाइल है, तो तोड़ने की नौबत तक आ जाती है, क्योंकि कोई चीज ही नहीं मिल रही। उन लीकेज को कैसे बंद करें, तो जॉइंट्स पे लगा नहीं सकते, वो सामने दिखते हैं। तो इसका क्या होता है, आपको डिसमेंटलिंग की कोई जरूरत नहीं, किसी चीज को तोड़ने फोड़ने की जरूरत ही नहीं है। आपको इसको क्या करना है, ये सोल्यूशन जो रहता है ये पूरे एरिया में लगा सकते हो, पूरी टाइल पे लगा सकते हो, और ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। जैसे टाइल थी उससे अच्छी टाइल आपके दिखने लग पड़ती है, कि चमक सी आ जाती है। मैं आपको लगा के दिखाता हूं, फिर मैं बात करूंगा, क्योंकि आपको आइडिया लग गया। चलो मैं इसको पहले अप्लाई करना सिखाता हूं और उसके बाद देखते हैं इसका रिजल्ट क्या मिलता है हमें। तो इसको मैं यहीं पे अप्लाई करके दिखाता हूं। सबसे पहले आपको क्या करना है, जो भी एरिया है आपका, जहां भी टाइल के जॉइंट है, तो आपको उसको साफ कर लेना। पहले तो ये पॉसिबल हो, पहले धो लो, पूरी डस्ट मिट्टी वहां से उठ जानी चाहिए। जब वो मिट्टी उठ गई, सूख गया एरिया, उसके बाद एक झाड़ू मारो, डस्ट कर लो। आप इसको डायरेक्ट जो जॉइंट रहता है, जैसे सामने टाइल के जॉइंट है, इन पे भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैं तो ये प्रेफर करूंगा, आपको ये बोलूंगा, आप इसको पूरे एरिया में लगाओ। पूरे एरिया से क्या होगा, एक तो एक अच्छी लुक भी मिलेगी, दूसरा पूरा एक शीट सी बन जाएगी जो नीचे पानी पेनिट्रेट नहीं होने करेगी। मतलब इसका फायदा क्या है, ये कलरलेस सोल्यूशन है और लो विस्कोसिटी रहती है। जो भी गैप होगा, जो भी क्रैक होगा ना हेयरलाइन, उसके अंदर मतलब सेकंड्स में घुस जाएगा। इसको लगाने का तरीका यही होता है, जैसे आपने एक लेयर लगाई, मैं आगे दिखाने वाला हूं। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको क्लियर शाइल लेना पड़ेगा। इसलिए क्लियर जो लाके उसको एक ऐसे बर्तन में डालो जिससे आप ब्रश इजिली मार सको। जब आपने इसको बर्तन में डाल दिया, पहले एक बार मैं जरूर कहूंगा कि इसको शेक कर लेना, मिक्स कर लेना अच्छे से। तो इसको एक अच्छे बड़े बर्तन में डाल लो, और इसको अप्लाई कैसे करना है वो मैं बताता हूं। पहले उससे बता दूं, जो भी ग्लेज्ड टाइल है, मतलब टेरेस है आपका, कोबा का रूफ है, कोटा स्टोन जॉइंट्स है, मार्बल, ग्रेनाइट, मडाना स्टोन, कोई भी जॉइंट है रूफ पे आपके, टेरेस पे, तो रेडी यूज है। मतलब ये आपको बोतल लानी है और डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हो। जैसे मैं अप्लाई कर रहा हूं, सीधा आपको अप्लाई करते जाना है। मतलब एक लेयर लगाई, सूखने नहीं देना है, दूसरी लेयर तुरंत उसको, पहले ये हॉरिजॉन्टल में लेयर लगा रहा हूं, ठीक है, मतलब एक हॉरिजॉन्टल लेयर लगाई, दूसरी इसमें वर्टिकल लेयर लगा लो, कि जो केमिकल है वो अच्छे से अंदर पेनिट्रेट हो जाए। जब अच्छे से अंदर पेनिट्रेट हो जाएगा तो इसको प्रॉपर से पूरी लेयर आपको मार देनी है, और मतलब 2 से 3 घंटे में ये पूरा ट्रांसपेरेंट सा हो जाएगा। मैं आगे आपको रिजल्ट दिखाने वाला हूं। और 6 घंटे के बाद आप इस टेरेस होगा, आपकी छत होगी, उसको यूज कर सकते हो, जो भी करना है आप उसके ऊपर कर सकते हो। इतने जल्दी ये रिजल्ट दिखाने लग पड़ता है। तो आप इसको कहीं भी यूज कर सकते हो, वाटर प्रूफिंग में भी यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप बाथरूम की या टॉयलेट की वाटर प्रूफिंग करवाते हो, यहाँ हमारी जो टॉयल की जॉइंट है, यहाँ भी क्या था, पानी घुसता था और टाइल बजना शुरू हो गई थी। क्या पानी घुसता था और नीचे वो जगह को सड़ा रहा था। तो यहाँ भी हमने इसको अप्लाई किया, और यहाँ भी हमारा जॉइंट था जो बिल्कुल फिल हो गया। ये सामने आप देख रहे हो, इस तरीके से आप इसको फिल कर सकते हो। एक अच्छा प्रोडक्ट है, मतलब आप इसको कहीं भी, कोटा स्टोन, कोई भी जॉइंट है, मार्बल का, ग्रेनाइट का, कोबा का, कहीं भी जॉइंट पे, किसी भी जॉइंट पे ये लग जाता है। यहाँ सीढ़ी से भी पानी रिसता था नीचे, ये जॉइंट थे। तो हमने इसको 2-3 क्लाइंट के यहाँ यूज किया और काफी अच्छा रिजल्ट दिखा। मैं रिजल्ट आपको दिखाता हूँ। जब एक बार इसको इस्तेमाल कर लेते हैं, उसके बाद ये पूरा ट्रांसपेरेंट सा हो जाता है। एक मतलब आपको लगेगा ही नहीं, कलरलेस सोल्यूशन है। मेन चीज ही, फायदा इसी का ये लगा मेरे को, ये कलरलेस सोल्यूशन है।
देखो ये उसके 2 घंटे के बाद का रिजल्ट है। आप देख रहे हो ये जो एरिया है और ज्यादा शाइन हो गया, बाकी एरिया से आप देख रहे हो ये ज्यादा शाइन हो गया और कलरलेस है, मतलब इसमें एक चमक सी आ गई है कि ऐसा लग रहा है नया फर्श है। तो ये चीज है, इसमें काफी चीजें हैं, आपके जो भी हेयरलाइन क्रैक्स हैं कहीं भी टाइल पे मोस्टली, तो वहां जॉइंट पे आप इसको फिल कर सकते हो। बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। और अगर मैं प्रोडक्ट की थोड़ी बात करूं, लो विस्कोसिटी है और ये नीलम्स बिल्डिंग प्रोटेक्शन सिस्टम प्राइवेट लिमिटेड का प्रोडक्ट है। अगर आपको भी बाय करना हो, कोई मैं आपको ना प्रमोशनल वीडियो ना फोर्स कर रहा हूं, तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे देता हूं, आप डायरेक्ट जाके इसको बाय भी कर सकते हो। और आपके जो भी टाइल के जॉइंट्स हैं, भले टेरेस पे हैं, कभी फर्श पे हैं, जहां हेयरलाइन क्रैक्स हैं, उन पे ये बहुत अच्छे से काम करते हैं। आप यूज कर सकते हो थोड़ा मंगवा के। एक अच्छा प्रोडक्ट है, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देता हूं, आप जल्दी जाके बाय कर लो।